वर्षा दिने एबे घरे घरे लागी रही थंडा जर काश तेबे केभली भाव में परिवार सदस्यों जत्न नहीं पारे। साधारणतः वर्षा दिने विभिन्न संक्रमण रोगर बढ़िबार मध्य आशंका रही है। तेबे कौन ये वर्षा ऋतु जनित संक्रमण रोग यह केते भयावह यार प्रतिरोध प्रतिकार केमिति करिबा सेने स्वास्थ्य विशेषज्ञ डाक्तर प्रियंका दास सहित आलोचना करिसेंती अब ब्रह्मपुर प्रतिनिधि प्रदीप्त परिछा। ऋतु बदलची आ पाग भी बदली वर्षा हेले थंडा लगुच वर्षा छाड़े असहाय गुड़गुड़ी जनजीवन अस्तव्यस्त हो जाऊँ या भितर वर्षा दिनिया संक्रमण रोग तो कौन कौन रोगर आशंका रही तार प्रतिरोध केमिति करवा आर तार प्रतिकार भी केमिति करवा ये तमाम विषय को नहीं आज आलोचना करवा। आम सहित अच्छा स्वास्थ्य विशेषज्ञ डाक्तर प्रियंका दास। अच्छा मैडम आपन को कनक न्यूज को स्वागत करी कहे कि जो वर्षा दिनिया संक्रमण रोग होगा ए जो सीजन चलती या पे को रोग पर आशंका करवा। नमस्कार। वर्षा दिनर आमर जमती ये जो मानसून सीजन जमती कि जो दुईटा मास जुलाई और अगस्ट एटा होची आमर मानसून सीजन बा वर्षा दिनर सर्वाधिक सक्रिय समय। यही समय रे अनेक लोकों ठारे आपण देखिबे माने नाकरू पानी बोहिबा कि नाक बंद हो जावा कि नाक कुंडेई हवा किंबा अन्यान्य सिम्पटम्स जमती कि आखिरू पानी बोहिबा ये सबू देखा जाए। वर्षा दिने एबे घरे घरे लागी रही थंडा जर काश तेबे केभली भाव में परिवार सदस्यों जत्न नहीं पारे। साधारणतः वर्षा दिने विभिन्न संक्रमण रोगर बढ़िबार मध्य आशंका रही है। तेबे कौन ये वर्षा ऋतु जनित संक्रमण रोग यह केते भयावह यार प्रतिरोध प्रतिकार केमिति करिबा सेने स्वास्थ्य विशेषज्ञ डाक्तर प्रियंका दास सहित आलोचना करिसेंती अब ब्रह्मपुर प्रतिनिधि प्रदीप्त परिछा। ऋतु बदलची आ पाग भी बदली वर्षा हेले थंडा लगुच वर्षा छाड़े असहाय गुड़गुड़ी जनजीवन अस्तव्यस्त हो जाऊँ या भितर वर्षा दिनिया संक्रमण रोग तो कौन कौन रोगर आशंका रही तार प्रतिरोध केमिति करवा आर तार प्रतिकार भी केमिति करवा ये तमाम विषय को नहीं आज आलोचना करवा। आम सहित अच्छा स्वास्थ्य विशेषज्ञ डाक्तर प्रियंका दास। अच्छा मैडम आपन को कनक न्यूज को स्वागत करी कहे कि जो वर्षा दिनिया संक्रमण रोग होगा ए जो सीजन चलती या पे को रोग पर आशंका करवा। नमस्कार। वर्षा दिनर आमर जमती ये जो मानसून सीजन जमती कि जो दुईटा मास जुलाई और अगस्ट एटा होची आमर मानसून सीजन बा वर्षा दिनर सर्वाधिक सक्रिय समय। यही समय रे अनेक लोकों ठारे आपण देखिबे माने नाकरू पानी बोहिबा कि नाक बंद हो जावा कि नाक कुंडेई हवा किंबा अन्यान्य सिम्पटम्स जमती कि आखिरू पानी बोहिबा ये सबू देखा जाए।